शेर की दानाई। अफ्रीकी सवाना के दिल में एक दानिशमंद और नजीब शेर रहता था जिसका नाम सिम्बा था। सिम्बा अपनी ताकत के लिए जाना जाता था, लेकिन इससे भी ज्यादा अपनी दानाई के लिए। इसका गोश वसी मैदानों में सुना जा सकता था और दूर दूर से जानवर उसकी रहनुमाई तलाश करते थे। एक दिन एक दिलचस्प और मुहिम जो नौजवान जिसका नाम कोफी था, सवाना में दाखिल हुआ। कोफी इस सरजमीन की वहशी खूबसूरती से मशहूर था, लेकिन वो उन खतरात से बेखबर था जो अंदर छुपे हुए थे। जैसे जैसे कोफी ने तलाश की, वो नाखास्ता तौर पर सिम्बा के इलाके में घुस गया। शानदार शेर हमला करने के बजाय कोफी को पुरसुकून और दानिशमंदाना निगाह से देखता रहा। नौजवान की मासूमियत को महसूस करते हुए सिम्बा उसके पास गहरी गिरजाती गरज के साथ आया। खौफ के बजाय कोफी ने अजीम शेर के साथ एक अजीब सा रिश्ता महसूस किया। सिम्बा ने इशारों और तासरातें की एक सीरीज के जरिए कोफी से बातचीत की, से फितरत के नाजुक तवाज़ुन और तमाम जिंदा मखलूक़ात का एहतराम करने की अहमियत के बारे में बताया। कोफी के सीखने की ख्वाहिश से मुतासिर होकर सिम्बा ने उसे सवाना के तरीके दिखाने का फैसला किया। मिलकर वो घास वाले मैदानों में घूमते रहे, नील गाय के रेवर से मिले और यहाँ तक कि एक पुरसुकून पानी के तालाब के किनारे बैठे जहाँ हर किस्म के जानवर एक साथ रहते थे। जैसे जैसे दिन गुजरे, कोफी ने सिम्बा से जिंदा रहने, माहौल के एहतराम और तमाम जिंदगियों के आपस में जुड़े होने के बारे में कीमती असबाक सीखे। दूसरी तरफ सिम्बा ने इंसानों की हमदर्दी और समझने की सलाहियत को दरियाफ्त किया। एक दिन सवाना में एक खौफनाक तूफान आया जिससे मैदानों में सैलाब का खतरा था। सिम्बा और कोफी ने मिलकर जानवरों को ऊंची जमीन की तरफ गाइड करने के लिए काम किया, जो इत्तेहाद और ताउन से हासिल होने वाली हकीकी ताकत का मुजाहिरा करता है। आखिर में तूफान गुजर गया और सवाना एक बार फिर परवान चढ़ा। सिम्बा कोफी की नई हिकमत और फितरत के एहतराम को तस्लीम करते हुए इसे गहरी गिरजाती गरज के साथ अलविदा कहा। जैसे जैसे कोफी ने सवाना छोड़ा, वो शेर के असबाक अपने साथ ले गया, जंगली हयात की हिफाजत का वकील बन गया और इंसानों और फितरत के दरमियान हम आहंगी का पैगाम फैला दिया। और इस तरह सिम्बा और कोफी की कहानी एक लेजेंड बन गई, आने वाली नस्लों को जंगली हयात के साथ हम आहंगी से रहने और नजीब शेर की दानाई को अपनाने की तरगीब दी।